आप भाई, मेरा हाथ में जो चीज़ है ये बेहतरीन लाजवाब ज़ाफ़रान है और ओरिजिनल ज़ाफ़रान है। ये उन भाइयों के लिए ख़ास तौर से बड़ा फ़ायदेमंद है जिनको गुनूदगी यानी नींद नहीं आती, बेख्वाबी जैसी होती है। उनके लिए दूध में डालकर पिएंगे तो नींद बेहतरीन आएगी। ये जोड़ों के दर्द के लिए, दमे के लिए, एलर्जी हो किसी भी तरीक़े की तो उसके लिए बड़ा फ़ायदेमंद है। इसी तरीक़े से बुखार, नज़ला, ज़ुकाम के लिए और दिल की ताकत के लिए भी लाजवाब है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और दिल की जो शरियानी बंद हो चुकी होती हैं तो उनको भी ये खोलता है। ये जिगर के लिए भी लाजवाब है, जिगर को ताकत और क़ुव्वत बख्शता है। इसी तरीक़े से ये पूरी सेहत को का ख्याल रखता है। मर्दाना ताकत में भी इस्तेमाल करें तो उसको भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। ये आप लोग इसको लें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को